ओ ये देखो, कितना अच्छा ट्रैक्टर है। उसके अंदर मिनी स्कूटर रखा हुआ है। वाह ये देखो, रेड कलर के ट्रैक्टर में स्कूटर है। चलो इसे लेके चलते हैं। ये देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर है। ओ एक और ग्रीन कलर का ट्रैक्टर दिख रहा है यहाँ पर। ओ ये लड़की इसमें बैठने की कोशिश कर रही है, गिर गई। चलो इसे इसमें रखते हैं। वाह वेरी नाइस। चलो ग्रीन ट्रैक्टर लेके चलते हैं ब्लू ट्रैक्टर को। ओ चलो ट्रैक्टर, और चलो देखते इसे हैं वॉश अपने करते पास हैं। क्या है। चलो ये ट्रैक्टर को भी वाह वॉश करने के लिए लेकर चलते ब्लू हैं। ट्रैक्टर एक कितनी और है अपने बड़ी टायर की पास। जीप, ये भी कितनी गंदी हो गई है, पता नहीं किसकी ये है। चलो देखो इसे भी वॉशिंग ओ करते हैं नदी ये ब्लू पर। ट्रैक्टर में जो डमरू नदी बजा का रहा है, पानी ये कितना देखो गंदा हो गया है, कितना डमरू कीचड़ है बजा रहा नदी है में। ये इसमें। देखो कहाँ जा रहा है कितनी अच्छी भाई। नदी थी। ये चलो देखो वाह, चलो कितना अच्छा डंपर ट्रक ट्रैक्टर धुल गया है। वॉशिंग हो उसके गया, डमरू वेरी बजा रहा नाइस। है इसे इसमें। अच्छा वॉशिंग लग कर रहा है देते डंपर बाद, ट्रक। जिसका होगा वो ले ये जाएगा। देखो वाह वेरी ओ चलो नाइस। जीप पोलो को भी ट्रक भी धुल वॉश गया है। कर चलो देते हैं। इसी बाहर को निकाल हल्के के बस के वॉश हो ऊपर गई। बैठा चलो हुआ बाहर है, निकालते बाल्टी हैं। लेकर कहाँ वेरी जा रहा नाइस, है। वाह चलो कितनी मिनी अच्छी इसके बस वॉशिंग को हुई लेके है। चलते देखो हैं। चैनल को ओके सब्सक्राइब ओके करो, चलो। सब्सक्राइब सब्सक्राइब करो। ओ हल्का गिर गया है। चलो इसे यहीं बिठा देते हैं चलो उठाकर। ट्रैक्टर को भी लेके चलते हैं। ब्लू वाह कलर का ट्रैक्टर है अपने पास। चलो बस को लेकर चलते हैं। और देखते हैं। कितनी चलो अच्छी ये बस ब्लू कलर है। का एक और ट्रैक्टर। कहाँ जा रही है बस, देखते सारे हैं कहाँ। ट्रैक्टर को ओ अपन वाह ये वॉशिंग देखो करेंगे। कितने बढ़िया व्हीकल्स अपने पास। ओ चलो वेरी एक और नाइस। ट्रैक्टर लेके आते हैं। चलो इन्हें चलाते हैं अपन। ये देखो ओ वाह वेरी नाइस। ओ ये तो रुक गया है, क्या हो गया इसे। ओ नो, टक्कर, ओ टक्कर कर दी दोनों की। वाह पोलो ट्रक के ऊपर बेबी। चलो इसको उतार के नीचे रखते हैं अपन। ये ट्रक के ऊपर क्या कर रहा है। ओ चलो पोलो ट्रक को लेके चलते हैं। कहाँ जाइए पोलो ट्रक। कितना अच्छा वॉशिंग ओ हो रहा है, ये देखो। वाह एम्बुलेंस, 100 तीनों एम्बुलेंस यहाँ ट्रैक्टर रखी हुई वॉश हो है। गए हैं। चलो बाहर चलो इसको निकालते लोड हैं करते, इन्हें। लोड नदी करके से लेके पार चलेंगे करते। इसे अपन। वेरी नाइस, ये वाह देखो। वेरी नाइस। चलो ओ नो, ओ टक्कर मार दी रिक्शा को और डंपर ट्रक को। चलो डंपर ट्रक को आगे लेते, डंपर ट्रक को आगे लेते और ऑटो रिक्शा को उतारते हैं नीचे। कितना अच्छा लग रहा है ये लोडिंग। आई लव इंडिया। चलो वाह वेरी नाइस। चलो डंपर ट्रक को ले जाते हैं। ओह यहाँ क्या क्या है, ये देखो। ओह वाह कितनी अच्छी ट्रेन है, ये देखो। छुक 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 पूं, छुक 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 छुक। ये देखो फौजी की जीप रखी हुई यहाँ पर। अरे बाप रे, डिस्कियाँ डिस्कियाँ कर दी इसने तो। ये देखो कितने बड़े बड़े टायर है इसके तो। ओह इसके कितने बड़े बड़े टायर है, रिवर्स लगाओ इसे। ओह नो, ओके ओके। चलो पोलो ट्रक के ऊपर डंप एम्बुलेंस रखी हुई है। ओ पलटी खा गई। ओ नो, ओ नो, नो नो नो, ये क्या हो गया। चलो उठाने की कोशिश करते। चलो धीरे से उठाते इसे। पोलो ट्रक और के ऊपर जो एम्बुलेंस थी वो गिर गई है। ओ वाह यो नो, ओ फिर से गिर गई है ये तो। वाह वेरी नाइस। ये देखो ट्रक खड़ा हो चुका है। चलो एम्बुलेंस को भी उठाते हैं। ओ बहुत भारी है एम्बुलेंस। चलो फिर से उठाते हैं इसे। उड़ गई, वाह वेरी नाइस। चलो इन्हें रख देते हैं इधर। वाह ये देखो तांगा, घोड़ा गाड़ी। टिकटिक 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 टिकटिक। अरे ये तो रथ है। ओह ये किसकी कार है, रेड कलर की। कितनी अच्छी कार है ये देखो। वाह कितनी बड़ी कार है यहाँ पर, कितनी बड़ी कार है। वाह ओ टक्कर मार दी तांगे को उसने। दोनों पलटी खा गई यहाँ पर। चलो कार को उठाओ। ओह वाह, चलो रथ को भी उठाते हैं। ओह ये बेबी को उतारते हैं यहाँ से। चलो इसके अंदर बेबी, दूसरे बेबी को रखेंगे। दूध पीने वाले बेबी को रखते हैं इसमें। वाह वेरी नाइस।
बाय। चलो बाय टाटा सी यू। देखो ग्रीन कलर के ट्रैक्टर के ऊपर बेबी है और सामने बस आ गई। ओ मिनी व्हीकल रखे हुए यहाँ पर, टक्कर ना हो जाए कहीं। ओ ये देखो हल्के के पास जा रहा है ये व्हीकल, ये इसके पीछे टक्कर ना लगा दे कहीं। ओ टक्कर हो गई, ये देखो कितनी दूर तक ले गया इसे।